હલો મિત્રો રામરામ સીતારામ જે મારા મિત્રો હિમાચલ પ્રદેશ પ્રદેશથી હે જે કારગિલ ઘોડી જે ગુજરાતનું એક નામચિહ્ન એનું કારગિલ શા માટે નામ રાખવામાં આવ્યું એનો જન્મ અને એ કારગિલ ઘોડીએ શું આપણને પ્રાપ્ત થયું છે એની માહિતી મેળવવા માટે મારા મિત્રો હિમાચલ પ્રદેશથી આવ્યા હું તમને મળું આ ઘોડીની પાછળ શું રહસ્ય છે અને શા માટે એનું નામ કારગિલ રાખવામાં આવ્યું એને બે ગોલ્ડ મેડલ બે હજાર દસની અંદર અગિયારની અંદર જે મધ્યપ્રદેશ અને હરિયાણા ઓલ્ડ પોલીસ આઈટીબીપી તમામ પોલીસે ભાગ લીધો હતો જેથી કરીને આ ઘોડીએ ગુજરાતનું એક નામચિહ્ન ગોલ્ડ મેડલિસ્ટ ફર્સ્ટ ગેમની અંદર ફર્સ્ટ મેડલ પહેલી જ એન્ટ્રી ફર્સ્ટ મેડલની અંદર ગોલ્ડ મેડાલિસ્ટ જે નામચિહ્હ આપણા ગુજરાતનું જે હાલમાં એની ઉંમર પચીસ વર્ષ થઈ ગઈ છે અને ચાર વર્ષથી રિટાયર્ડમેન અહીંયા હાલમાં શાંતિથી હવે સેવા ચાકરી કરીએ છીએ હું તમને બતાવું કારગીલ ઘોડી અમારા મિત્રો સાથે જે મારા મિત્રો આવ્યા છે જે આ ઘોડીની પાછળ જે રહસ્ય છે એ એમને જણાવીએ અને ખાસ કરી જે મુલાકાત અહીંયા આવી ગયા છે તો એમને બતાવીએ કે મુલાકાત ને ઘોડી વિશે શું વિશે છે તે હું જણાવી દઈએ બરોબર ને કેમ છો બઢિયા આપ थोड़ी सफर करके आए क्या बिल्कुल बिल्कुल हम मैं मेरा नाम मनीष है और मेरे साथ मेरा दोस्त आया हुआ है संदीप हम लोग यहाँ पे कच्छ डिस्ट्रिक्ट भुज में आए हुए हैं हम यहाँ पे भाई लोगों से मिलने के लिए आए थे तो इन्होंने हमें बताया कि हम आपको एक आज स्पेशल हॉर्स से मिलाने मिलाते हैं करके तो यहाँ पे हम इनसे मिलने आए हैं क्या नाम है भैया इनका इनका नाम है कारगिल है ओके कारगिल ना... नाम किस लिए रखा गया कारगिल कारगिल तो તો આ ઘોડી એક ખાસ વિશેષતા કે બે હજાર દસની અંદર મધ્યપ્રદેશ અને હરિયાણા પોલીસ આઈટીબીપી તમામ ડિસ્ટ્રિક્ટે ભાગ લીધો હતો એની અંદર ફર્સ્ટ ગેમની અંદર એન્ટ્રી ફર્સ્ટ પહેલી જ વખત અને ગોલ્ડ મેડાલિસ્ટ આ ઘોડીએ ખૂબ નામસિંહ આપણી પાછળ એને રાખ્યું હોય પચીસ વર્ષ થઈ ગયા અત્યારે પચીસ વર્ષ કમ્પ્લીટ હોય હા પચીસ વર્ષ કમ્પ્લીટ હોય અભી રિટાયરમેન્ટ ચાર સાલ છે રિટાયરમેન્ટ ઓકે ये कौन सा ब्रीड है? ये मारवाड़ी क्रॉस है। तो आप क्या मेरे को बताएंगे कि ये इसने कौन कौन से उसमें इवेंट्स में पार्टिसिपेट किया है अभी तक किसमें मतलब मेडल्स लेके आए हैं आ घोड़ी ने बेरल गेम जो पीपड़ा होता दस पीपड़ा लगा लिया था इन अंदर एक मिनट में ने चौदह छेकन जी आने राउंड पूरो कर फर्स्ट फर्स्ट एंट्री अंदर फर्स्ट नंबर थी घोड़ी थे okay. जैसे आप इसकी देखभाल कर रहे हो तो आप हमें ये बताओ कि इसकी डाइट में हम क्या क्या यूज मतलब इसको देते हैं क्योंकि उम्र भी जैसे भैया बता रहे हैं कि काफी हो रखी है इसकी ट्वेंटी फाइव ईयर्स के अप्रोक्स हो गई है तो क्या क्या इसकी डाइट में इंक्लूड करते हैं या कम करते हैं उसके बारे में हमें थोड़ा आइडिया दो थो। आप पच्चीस से वर्ष पूरा थे गया, तो उम्र थोड़ी क्या मोटी थेगी तो खावा में थोड़ूगा पचास टका જે દિવસની અંદર બે કિલો ચણા આપીએ એની જગ્યાએ 1 કિલો ચણા આપીએ અને સાત કિલો જેને જાર જાર બાટુ આપીએ એની જગ્યાએ 3.5 કિલો કારણ કે ઉંમરની કારણે એને થોડું પાચન શક્તિ થોડીક નબળી પડી جاتی છે હવે આ રિટાયરમેન્ટ ગોડી છે અત્યારે ખાલી ઓનલી ફોર ખાઈ પીને ખુલ્લા એરિયામાં ફરવા માટે હા રસ્ટ કરવા માટે હવે એકદમ ખુલ્લામાં ફરી શકે છે ઓકે ઓકે તો જેસે કે ભાઈ તો આજ હમ ભુજ મે આયે થે जो पुलिस का यहाँ पे घोड़ों का अस्तबल है उसमें हमने विजिट किया कि हमारे दोस्त थे भाई साहब इनसे हमारा संपर्क हुआ तो इन्होंने हमें बोला था कि एक बार आओ विज़िट करो तो आज हम आए थे तो आज हमें स्पेशली भैया ने कई सारे घोड़े दिखाए घोड़ियाँ भी दिखाई बट जो सबसे यूनिक हमें चीज़ यहाँ पे इन्होंने घोड़ी दिखाई वो आपके सामने है ये इसका नाम है कारगिल और कारगिल अब आप पूछोगे कि कारगिल इसका नाम कैसे पड़ा तो इसका नाम कारगिल पड़ा जिस टाइम कारगिल का वॉर हुआ था तो इंडिया ने जिस टाइम वॉर जीता है जिस दिन जीता है उस दिन इस घोड़ी का जन्म हुआ था तो उस वजह से इसका नाम रखा गया है कारगिल तो काफ़ी मतलब प्राउड मूवमेंट है हमारे लिए भी और यहाँ के स्टाफ के लिए भी तो अभी वॉर को हो गए हैं पच्चीस साल अप्रोक्स तो पच्चीस साल की ये घोड़ी है मतलब काफी एजड है बट स्टिल उसको मेंटेन है रखा हुआ इन्होंने और काफ़ी हेल्दी है ये तो इसके बारे में हमें भैया ने जैसे बताया कि इसने नेशनल गेम्स में दो बार गोल्ड भी जीता है और 2010 में 2011 में दो टाइम ये मतलब गोल्ड विनर है और उसके बाद इसके बारे में हमें इन्होंने बताया कि कैसे कैसे इसकी अभी डाइट मेंटेन हो रही है और किस तरह से इसका अभी जीवन चल रहा है जो घोड़ी है ये इसका अभी जैसे हम नौकरी करता है कोई भी नौकरी करता है तो एक टाइम आता है रिटायर हो जाता है उस हिसाब से इस घोड़ी को भी रिटायर कर दिया है इन्होंने बट रिटायर होने के बाद उसका अभी रेस्टिंग पीरियड चल रहा है घोड़ी सिर्फ रेस्ट करती है और इसका जो डाइट है उसमें भी कुछ इन्होंने मोडिफिकेशन करी हैं क्योंकि पहले इसको होता था, था कि दो किलो चना देते थे अब क्या है कि 50 परसेंट डाइट कम हो जाती है जैसे मानव के लिए भी है कि जवानी में बंदा बहुत खाता है पर जैसे जैसे उम्र बढ़ती है उसको कंट्रोल करना चाहिए तो ये हमें पशुओं से भी ये चीज सीखनी चाहिए कि उम्र बढ़ रही है तो वो नहीं होना चाहिए कि उम्र बढ़ गई तो अब मैं खाने पर भी ज्यादा जोर दूंगा तो घोड़ी के लिए भी अब उन्होंने कर दिया फिफ्टी चना पहले दो किलो था तो अभी वो देते हैं एक किलो उसके बाद ज्वार देते थे सात किलो तो अभी इसको देते हैं साढ़े तीन किलो उसी हिसाब से इसका हर चीज का इन्होंने डाइट मेंटेन रखी हुई है और घोड़ी इस टाइम भी काफी हेल्दी कंडीशन में है तो ये काफी मतलब अच्छा एक्सपीरियंस था मेरे लिए यहाँ पे आके इस घोड़ी को देखना और बाकी भी यहाँ पे जो इनके पास अस्तबल में घोड़े या घोड़ियां हैं उनको देखना तो काफी अच्छा मूवमेंट था और अगर आप में से भी कोई भूज में आता है तो आप भी इनसे संपर्क कर सकते हैं भैया आपको काफी अच्छा यहाँ पे एक्सप्लोर करवाएंगे तो इसके लिए मैं भैया को बहुत बहुत थैंक यू बोलना चाहूंगा okay. थैंक यू भैया okay. आपने हमें ये मौका दिया थैंक यू